क्या है भाई? मैम केकड़ा केकड़ा बन के दिखाएंगे? बन जाइए केकड़ा। ये केकड़ा है? यस मैम, सब ऐसे चलते पर मैम गिर जाएंगे। आप केकड़ा नहीं बन पाए, कोई बात नहीं, चलिए इधर आप मैम मैं बिल्ली की आवाज निकालिए। म्याऊं। वेरी गुड। मैं गोट बताइए। वाओ, बहुत अच्छा, एक बार और आप मैं बकरी बोलिए। मैं ओह, अच्छा मैं मुर्गा का। अच्छा बोलिए। बहुत अच्छा, इधर इधर आप बोलिए बेटा, मेरी बकरी का। बोलिए। मैं हाँ, उल्लू का। उल्लू का? यस बोलिए बोलिए बोलिए, उल्लू कैसे बोलता है भाई? ये तो कोयल की लग रही है, बोलिए आप। मैं मुर्गा बनूंगी। बोलिए। मुर्गा बनेंगे? अरे मुर्गा तो हम बनाते भी नहीं भाई, चलिए कोई बात नहीं। आप कुत्ता कुत्ता बोलिए। आप कुत्ता कुत्ता, अच्छा जल्दी बोलो त्रिशा। बिल्ली, अच्छा बोलिए बोलिए बोलिए। बिल्ली तो बकरी जैसा लग रहा है। हाँ? अच्छा अच्छा, आप पिल्ला, अच्छा बोलिए। अरे एकदम पिल्ले को लग रहा है कोई मार दिया भाई। अच्छा बोलिए। अच्छा बोलिए बोलिए बोलिए। अच्छा आप हाँ? क्या बोल रहे हैं? बिल्ली बोलिए। आप क्या बन रही हो बेटा? मुर्गे का। बोलिए। अच्छा आप क्या बन रहे हैं? क्या बन रहा है? केकड़ा। केकड़ा बन के दिखाओ। ओहो, ये तो बहुत खतरनाक केकड़ा है भाई। अच्छा वेरी गुड, चलिए चलिए आप क्या बन रहे हैं? बिल्ली की आवाज। हाँ निकाल के दिखाइए बिल्ली की आवाज़। आप क्या बन रही हैं? बिल्ली बनाइए। आप क्या बन रहे हैं? बोल के दिखाइए। हाँ अच्छा ठीक है, बहुत अच्छा। आप क्या बन रहे हैं? कुत्ता, बोल के दिखाओ। बहुत अच्छा, अरे बहुत अच्छा। आप बोल के दिखाइए। आप मैं बकरी को बोलता है ये। अच्छा ठीक है, बोलिए और लोग बोले। आवाज बोलता है। क्या बोल रहे हैं?